पुराने समय में काली मिर्च और दूध को खांसी जुकाम में बेहद असरदार माना जाता है। यह घरेलू नुस्खा गले की खराश को दूर करने के साथ साथ शरीर को रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाता है। इसके लिए बस एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच पीसी हुई काली मिर्च और थोड़ा शहद मिलाएं। रात में सोने से पहले इसका सेवन करें। यह गले को आराम देता है, बलगम साफ करता है और नींद में भी मदद करता है। याद रखें, यह नुस्खा हल्के सर्दी जुकाम में फायदेमंद है, लेकिन अगर लक्षण लंबे समय तक बने रहे तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें।